हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय होम स्टाइल कुकिंग। आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बेसन और ड्राई फ्रूट से दूध की यह रेसिपी बनाएंगे जिससे आप गले की खराश, सर्दी जुकाम से बहुत ही राहत मिलेगी आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है 2 टेबलस्पून बेसन, 1 से 1.5 टेबलस्पून देसी घी। सबसे पहले हमने देसी घी को गरम कर लिया है और उसमें ऐड किया है बेसन और लो से मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक भूनेंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि बेसन तले पे चिपके नहीं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट। इसको लगातार चलाते रहेंगे और अच्छे से भून लेंगे। हमें लगातार चलाते हुए 1 से 2 मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसे 2 से 3 मिनट और चलाएंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। अब इसमें 2 मिनट हो गए हैं लगातार चलाते हुए और इसमें गोल्डन ब्राउन कलर कितना अच्छा आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क हमने इसमें ऐड किया है 3 कप, यानी कि हाफ़ केजी मिल्क हमने इसमें ऐड कर दिया है। अगर आप दूध को थिक रखना चाहते हैं तो कम दूध ऐड कर सकते हैं और या बेसन की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। साथ ही हमने लिए हैं 4-5 बादाम और एक छोटा टुकड़ा कोकोनट, ड्राई कोकोनट लिया है। हमने इसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है छोटे वाले ग्रेटर से। अब हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर 5 से 7 मिनट के लिए अच्छे से कुक करेंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे ताकि ये तले पे चिपके नहीं। साथ ही हमने इसमें ऐड किया है 3 से 4 टेबलस्पून शुगर के। आप अपने स्वाद अनुसार चीनी डाल सकते हैं। चीनी की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप इसमें चीनी की जगह पर गुड़ भी डाल सकते हैं और इसे सर्व करेंगे गर्मा गर्म। इससे गले की खराश, जुकाम, खांसी से बहुत राहत मिलेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।